Good morning, students. In today's lecture, we are going to discuss the effects of pressure, temperature, and humidity on the velocity of sound. देखिए, जैसे यहाँ पर नंबर 1 इफेक्ट ऑफ प्रेशर ऑन वेलोसिटी ऑफ साउंड. तो वेलोसिटी ऑफ साउंड पर प्रेशर का क्या इफेक्ट होता है, ये इस आर्टिकल में हम डिस्कस करते हैं. तो अकॉर्डिंग टू लैप्लास फार्मूला, देखिए करेक्टेड फार्मूला कौन सा है, लैप्लास फार्मूला है. दैट वेलोसिटी ऑफ साउंड इट इज इक्वल टू रूट गामा पी डिवाइडेड बाय रो. गामा का मतलब यहाँ पर स्पेसिफिक हीट रेशो, और एयर के लिए वैल्यू कितनी होती है 1.41. ओके. पी का मतलब यहाँ पर प्रेशर, एटमॉस्फेरिक प्रेशर, एंड डेंसिटी दैट इज द रो इज डेंसिटी ऑफ एयर और एनी मीडियम थ्रू विच द साउंड वेव इज प्रोपोगेटेड. देखिए डेंसिटी रो इज इक्वल टू मास अपॉन वॉल्यूम, है ना, फॉर्मूला है ना ये डेंसिटी का, मास अपॉन वॉल्यूम. देखिए अगर इस रो के जगह पर हम यम बाई वी लिखते, कैपिटल वी का मतलब वॉल्यूम और ये स्मॉल लेटर वी मतलब वेलोसिटी ऑफ साउंड. ओके. तो रो इज रिप्लेस बाय मास अपॉन वॉल्यूम, तो फिर वेलोसिटी के लिए ये फॉर्मूला होता है v इज इक्वल टू रूट गामा पी वी बाई यम. यम बाई वी इसका रेसिप्रोकल होगा v बाई यम. नाउ दिस इज द फॉर्मूला फॉर वेलोसिटी ऑफ साउंड इन टर्म्स ऑफ प्रेशर, वॉल्यूम एंड मास. ओके. अब यहाँ पर देखिए कि अकॉर्डिंग टू बॉयल्स लॉ, बॉयल्स लॉ पता है ना आपको, एट कांस्टेंट टेम्परेचर पी वी इज इक्वल टू कांस्टेंट. वैसे आइडियल गैस इक्वेशन क्या होता है, पी वी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू टी, ये है ना आइडियल गैस इक्वेशन. पी वी इज इक्वल टू एन आर टी होता है, एन आर कॉन्स्टेंट है इसलिए पी वी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू टी. अगर यहाँ पर टी कॉन्स्टेंट लेते हैं स्टूडेंट, तो पी वी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू कॉन्स्टेंट, दैट इज पी वी इज इक्वल टू कॉन्स्टेंट, है ना. नाउ अकॉर्डिंग टू बॉयल्स लॉ एट कॉन्स्टेंट टेम्परेचर पी वी इज इक्वल टू कॉन्स्टेंट. इसका मतलब टेम्परेचर जब तक कांस्टेंट रहता है, प्रोडक्ट ऑफ प्रेशर एंड वॉल्यूम रिमेन्स कांस्टेंट. इसका मतलब यहाँ पर अगर प्रेशर इंक्रीज होता है तो वॉल्यूम डिक्रीज होगा, या फिर प्रेशर डिक्रीज होता है तो वॉल्यूम इंक्रीज होगा, सच दैट द प्रोडक्ट पी वी इज ऑलवेज कांस्टेंट. ये प्रोडक्ट पी वी कांस्टेंट कब तक रहता है, जब तक टेम्परेचर कांस्टेंट है. ओके. अगर टेम्परेचर चेंज होगा तो फिर ये प्रोडक्ट भी चेंज होगा. तो देखिए जब तक टेम्परेचर कांस्टेंट है तब तक प्रेशर अगर इंक्रीज होता है तो यहाँ पर वॉल्यूम डिक्रीज होगा, प्रेशर डिक्रीज होगा तो वॉल्यूम इंक्रीज होगा, सच दैट पी वी इज इक्वल टू कांस्टेंट. मतलब एट कांस्टेंट टेम्परेचर चेंज इन प्रेशर हैज़ नो इफेक्ट इन वेलोसिटी ऑफ साउंड. देखिए ये प्रोडक्ट यहाँ पर पी वी चेंज हो रहा है क्या, जब तक टेम्परेचर सेम है नहीं. इसका मतलब वेलोसिटी भी चेंज नहीं होगी, अगर प्रेशर इंक्रीज या डिक्रीज हो सकता है. ओके. तो इसका मतलब क्या हुआ कि जब तक टेम्परेचर कांस्टेंट है तब तक प्रेशर अगर चेंज भी हो जाता है तो अकॉर्डिंगली वॉल्यूम चेंज होगा, एंड सो दैट प्रोडक्ट पी वी इज इक्वल टू कांस्टेंट. तो इसका मतलब यहाँ पर जब तक टेम्परेचर, ये कंडीशन बहुत इंपॉर्टेंट है, जब तक टेम्परेचर सेम रहेगा, टेम्परेचर कांस्टेंट रहेगा स्टूडेंट, तब तक अगर प्रेशर इंक्रीज डिक्रीज भी होता है तो प्रोडक्ट पी वी तो कांस्टेंट होता है ना, इसलिए वेलोसिटी ऑफ साउंड रिमेन्स कांस्टेंट. सो देयर इज नो चेंज इन वेलोसिटी ऑफ साउंड ड्यू टू प्रेशर. तो कंक्लूडिंग लाइन यहाँ पर क्या होगी, दैट मीन्स व्हेनेवर देयर इज टेम्परेचर रिमेन्स कांस्टेंट, द चेंज इन प्रेशर डज नॉट अफेक्ट द स्पीड ऑफ साउंड. राइट स्टूडेंट. तो देखिए यहाँ पर पी वी इज इक्वल टू एन आर टी, दिस इज आइडियल गैस इक्वेशन. ओके. एन नंबर ऑफ मोल्स, आर यूनिवर्सल गैस कांस्टेंट, ये दोनों की वैल्यू कांस्टेंट होती है. नाउ देखिए ये फॉर्मूला कैसे होगा, v इज इक्वल टू रूट गामा पी वी के जगह पर एन आर टी डिवाइड बाय यम. ओके. तो गामा एन आर टी डिवाइड बाय यम, तो इसमें देखिए गामा एन आर कांस्टेंट है, यम कांस्टेंट है. ओके. मतलब टी जब तक कांस्टेंट रहेगा तब तक वेलोसिटी ऑफ साउंड भी कांस्टेंट रहता है. देयरफॉर v इज इक्वल टू कांस्टेंट. तो व्हाट इज द इफेक्ट ऑफ प्रेशर, change in pressure, okay, on velocity of sound? There is no
चेंज इन वेलोसिटी ऑफ साउंड ड्यू टू प्रेशर. ओके, तो इफेक्ट ऑफ प्रेशर ऑन वेलोसिटी ऑफ साउंड, नो इफेक्ट ऑफ प्रेशर ऑन वेलोसिटी ऑफ साउंड. नाउ सेकंड देखिए, इफेक्ट ऑफ टेम्परेचर ऑन वेलोसिटी ऑफ साउंड. देखिए यहाँ पर हमने ये तो पॉइंट क्लियर किया है ना कि दैट वेलोसिटी ऑफ साउंड डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू स्क्वायर रूट ऑफ टेम्परेचर. मतलब जब तक टेम्परेचर कांस्टेंट तब तक वेलोसिटी कांस्टेंट है. ओके, और टेम्परेचर अगर चेंज हो जाता है तो फिर वेलोसिटी भी चेंज होगा, मतलब टेम्परेचर का इफेक्ट होता है. नो देखिए यही फॉर्मूला आगे बढ़ाते हैं हम. लेट V0 एंड V बी द वेलोसिटीज ऑफ साउंड एट T0 एंड T टेम्परेचर रेस्पेक्टिवली. ओके, T0 मतलब क्या होता है यहाँ पर, दैट इज 0 डिग्री सेल्सियस. ओके, 0 डिग्री सेल्सियस. तो 0 डिग्री सेल्सियस पर लेट द वैल्यू ऑफ वेलोसिटी ऑफ साउंड इज V0. और हमें पता है कि 0 डिग्री सेल्सियस पर वेलोसिटी ऑफ साउंड कितनी होती है, लास्ट लेक्चर हमने डिस्कस किया था, 332 मीटर पर सेकंड, 332 मीटर पर सेकंड. ये 0 डिग्री सेल्सियस पर वैल्यू स्पीड ऑफ साउंड की. एंड V बी द वेलोसिटी ऑफ साउंड एट T टेम्परेचर. तो T टेम्परेचर 0 से ज़्यादा हो सकता है. इट में बी 10 डिग्री सेल्सियस, 20, 30, 40, 50 डिग्री सेल्सियस. ओके, नाउ V0 एंड V बी द वेलोसिटीज ऑफ साउंड एट T0 एंड T टेम्परेचर रेस्पेक्टिवली. तो यही इक्वेशन कैसे लिखेंगे, देखिए 0 डिग्री सेल्सियस के लिए V0 इज इक्वल टू रूट गामा एन आर T0 लिखना है यहाँ पर अपॉन यम, राइट. और V के लिए फॉर्मूला क्या होगा, V इज इक्वल टू रूट गामा एन आर टी डिवाइडेड बाय यम. अब इन दोनों इक्वेशंस का हम रेशियो लेते हैं. देखिए V0 अपॉन V इज इक्वल टू, अब इन दोनों का अगर रेशियो लेते हैं तो देखिए कौन कौन से टर्म्स कैंसिल होने जा रहे हैं. गामा गामा गेट कैंसिल, एन आर गेट कैंसिल, यम गेट कैंसिल. तो रूट क्या होगा यहाँ पर, T डिवाइडेड बाय T0. देखिए हमने रेशियो कौन सा लिया है, V अपॉन V0 मतलब T अपॉन T0. तो रूट T अपॉन T0. लेट दिस इज इक्वेशन नंबर 3. तो यहाँ से एक पॉइंट क्लियर होता है कि वेलोसिटी ऑफ साउंड डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू स्क्वायर रूट ऑफ एब्सोल्यूट टेम्परेचर. कैपिटल T मतलब एब्सोल्यूट टेम्परेचर होता है. ओके, नाउ वेलोसिटी ऑफ साउंड इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू स्क्वायर रूट ऑफ द टेम्परेचर. ये यहाँ पर पॉइंट क्लियर होता है स्टूडेंट, मतलब वेलोसिटी टेम्परेचर पर डिपेंड है एंड डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है. इसका मतलब एज टेम्परेचर इंक्रीजेस वेलोसिटी ऑफ साउंड आल्सो इंक्रीजेस. देखिए जस्ट सिंपल इलस्ट्रेशन है. 0 डिग्री सेल्सियस पर स्पीड कितनी होती है, 332 मीटर पर सेकंड. और रूम टेम्परेचर पर कितनी होती है, 340 मीटर पर सेकंड. मतलब एज टेम्परेचर इंक्रीजेस वेलोसिटी गोज ऑन इंक्रीजिंग. दैट्स वाई इट इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल. V डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू स्क्वायर रूट ऑफ T. ठीक है, तो T0 का मतलब यहाँ पर देखिए फिर से एक बार, 0 डिग्री सेल्सियस मतलब इसको अगर हम केल्विन में कन्वर्ट करते तो डिग्री सेल्सियस का कन्वर्जन केल्विन में अगर करना है तो प्लस 273 करना होता है. 0 डिग्री सेल्सियस प्लस 273, इनकी एडिशन क्या आएगी, 273 केल्विन. दैट मीन्स T0 की वैल्यू क्या होगी, 273 केल्विन. नाउ T दैट इज स्मॉल t डिग्री सेल्सियस. ओके, इसमें 273 ऐड कीजिए मतलब T प्लस 273 ये केल्विन होगा. नाउ दिस इज द फॉर्मूला. देखिए इक्वेशन नंबर 2 इज द फॉर्मूला फॉर वेलोसिटी ऑफ साउंड इन टर्म्स ऑफ एब्सोल्यूट टेम्परेचर्स. मतलब अगर टेम्परेचर हमें केल्विन में दिया है ना, केल्विन में अगर टेम्परेचर दिया है तो ये फॉर्मूला यूज़ करना है स्टूडेंट, ये फॉर्मूला यूज़ करना है, राइट. नाउ देखिए एब्सोल्यूट टेम्परेचर को हम इस वैल्यूज़ में रखते हैं तो यही फॉर्मूला कैसे होगा, यहाँ पर इक्वेशन 2 बिकम्स V अपॉन V0, यही फार्मूला है. ओके, T के जगह पर क्या लिखना है, T प्लस 273 और T0 के जगह पर 273. देखिए V अपॉन V0 इज इक्वल टू T प्लस 273 अपॉन 273 इज इक्वल टू रूट. अब ये डिनोमिनेटर सेपरेट करते हैं स्टूडेंट, T डिवाइडेड बाय 273 प्लस 273 अपॉन 273. ओके, देखिए 273 अपॉन 273 1, तो ये यहाँ पर 1 लिखा है, प्लस T अपॉन 273, राइट. उसके बाद देखिए
इज इक्वल टू रूट 1 प्लस अल्फ़ा टी लिखा है। ओके, टी है यहाँ पर, सिर्फ 1/273 को हमने अल्फ़ा रिप्लेस किया है। हियर देखिए अल्फ़ा इज इक्वल टू 1/273। ओके, तो इसको हमने यहाँ पर अल्फ़ा रिप्लेस किया है 1/273। देखिए 1/273 मतलब कितना होगा इसका आंसर? देखिए 0 पॉइंट मतलब यहाँ पर 10 हो गया, डिवीजन होगा क्या? नहीं, और एक जीरो ले ध्यान, 100 है तो अभी भी डिवीजन नहीं होगा, और एक जीरो लेंगे हम तो अब 1000 होगा। ठीक है, तो यहाँ पर कितना 3 से डिवाइड होगा, तो अल्फ़ा की वैल्यू कितनी आ गई? 0.003। सो दिस इज़ वेरी स्मॉल वैल्यू, इट इज़ वेरी स्मॉल वैल्यू। ओके, 1/273 मतलब 0.003 समथिंग, तो ये बहुत ही कम वैल्यू है स्टूडेंट। ओके, इसको याद रखिए ऐसा। नो, अब रूट 1 प्लस अल्फ़ा टी मतलब इसको अब हम यहाँ पर देखिए v इज इक्वल टू ये v0 इधर मल्टीप्लाई चला जाएगा, और 1 प्लस अल्फ़ा टी, 1 प्लस अल्फ़ा टी, रूट मतलब पावर उसका क्या होगा? हाफ होता है ना। रूट x का मतलब x रेस टू हाफ, ऐसा लिखते हैं ना। नो, इसका पावर हाफ। अब v इज इक्वल टू v0 इन ब्रैकेट 1 प्लस अल्फ़ा टी रेस टू हाफ प्लस हाफ। अब इसका एक्सपेंशन करना है हमें अकॉर्डिंग टू बाइनोमियल एक्सपेंशन। देखिए मैकेनिकल प्रॉपर्टीज ऑफ मैटर इस टॉपिक के अंदर हमने लीनियर एक्सपेंशन, एरियल एक्सपेंशन, वॉल्यूम एक्सपेंशन, है ना, तो उसमें एक स्टेप आई थी देखिए इसी तरह की, तो उसको हमने बाइनोमियल एक्सपेंशन से सॉल्व की थी। तो देखिए यहाँ पर इसका एक्सपेंशन क्या होता है? 1 प्लस हाफ अल्फ़ा टी, ओके, प्लस द टर्म्स कंटेनिंग हायर पावर्स ऑफ अल्फ़ा, मतलब यहाँ पर अल्फ़ा स्क्वायर टी स्क्वायर, अल्फ़ा क्यूब टी क्यूब। ओके, लेकिन अल्फ़ा की वैल्यू बहुत कम है ना। देखिए 0.003 का अगर आप स्क्वायर लेते हो तो कितना होगा? 3 का स्क्वायर 9, लेकिन ये 2 जीरोज़ है ना, तो पॉइंट के बाद 4 जीरो जाएंगे, मतलब 0.00009 इस तरह से। ओके, तो वैल्यू और कम हो जाएगी। क्यूब अगर लेते हैं तो यहाँ पर 6 जीरो आएंगे, बाद में 27, तो वैल्यूज़ और कम होते जाएंगे, मतलब अल्फ़ा स्क्वायर, अल्फ़ा क्यूब, अल्फ़ा रेस टू 4, इनकी वैल्यू बहुत ही कम हो जाएगी, और इसलिए ये द टर्म्स कंटेनिंग हायर पावर्स ऑफ अल्फ़ा कैन बी निगलेक्टेड। तो ये टर्म्स हम निगलेक्ट ही करने वाले। देखिए फिजिक्स के अंदर आपको याद रखना है अब बाइनोमियल एक्सपेंशन। ओके, 1 प्लस माइनस एक्स रेस टू n है, 1 प्लस माइनस एक्स रेस टू n। ओके, और x की वैल्यू बहुत ही कम है, x इज वेरी स्मॉल, x इज़ वेरी स्मॉल, जैसे कि उसका स्क्वायर क्यूब निगलेक्ट हो जाता है। ओके, तो इसका आंसर आप इतना याद रखिए 1 प्लस माइनस n(x). ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट, देखिए फिजिक्स के अंदर ये हमें 4-5 जगहों पर लगने वाला है, आर्टिकल्स में लगने वाला है सिर्फ। तो देखिए यह x की वैल्यू बहुत ही कम है, तभी ये यहाँ तक लिखना है, नहीं तो आगे लिखना होगा। आगे हमें फिजिक्स के अंदर ज़रूरत नहीं है, मैथमेटिक्स में आपको बाइनोमियल एक्सपेंशन थ्योरम देखना होगा। ओके, लेकिन फिजिक्स के अंदर 4 to 5 जगह पर ये इसका इस्तेमाल है आर्टिकल्स में, तो वहाँ पर x की वैल्यू वेरी स्मॉल है। तो अगर x की वैल्यू बहुत ही स्मॉल है तो फिर ये यहाँ तक ही फॉर्मूला हमें याद रखना है, 1 प्लस माइनस n(x). देखिए यहाँ पर n की वैल्यू कितनी है? हाफ है। x की वैल्यू क्या है? अल्फ़ा टी, तो n(x) मतलब हाफ अल्फ़ा टी, बस इतना ही काम है हमें। यहाँ पर प्लस लें इसलिए प्लस लिखा है हमने, अगर माइनस है तो माइनस लिखेंगे। ठीक है, क्लियर? बस इतना याद रखिए आप। अब इसके आगे देखिए हायर टर्म्स तो हमने निगलेक्ट कर दिए हैं अपन, तो v0 इन ब्रैकेट क्या बचता है? 1 प्लस हाफ अल्फ़ा टी, राइट। नाउ v इज इक्वल टू v0 इन ब्रैकेट 1 प्लस हाफ इंटू अल्फ़ा की वैल्यू फिर से लिखने होंगे हम यहाँ पर 1/273 इंटू टी, देयरफॉर इट इज़ इक्वल टू v0 इन ब्रैकेट 1 प्लस 1/, ओके। अब देखिए 2 इंटू 273 कीजिए, दिस इज़ 546, ओके, 1 प्लस 1/546 टी। नाउ v इज इक्वल टू,
अब V0 से मल्टीप्लाई करते हैं, V0 इंटू 1 V0 प्लस V0 इंटू 1 V0 डिवाइड बाय 546 इंटू T। देखिए हमें पता है कि एट 0 डिग्री सेल्सियस V0 की वैल्यू कितनी होती है, मतलब वेलोसिटी ऑफ साउंड 332 मीटर पर सेकंड। ओके, तो V इज इक्वल टू V0 प्लस, अब यहाँ पर V0 की वैल्यू रखते हैं स्टूडेंट, 332 डिवाइड बाय 546 T। ओके, V इज इक्वल टू V0 प्लस, अब 332 डिवाइड बाय 546, इसका डिवीजन अगर हम करते हैं तो ये आता है 0.61, कितना आता है 0.61 T। देखिए ये इंपॉर्टेंट इक्वेशन यहाँ पर हमें मिलता है। इसका मीनिंग क्या होता है, देखिए कि V0 तो कांस्टेंट है ना, कितनी इसकी वैल्यू 332, ओके, प्लस 0.61 T। मीनिंग क्लियर कीजिए इसका कि अगर इसका टेम्परेचर T डिग्री सेल्सियस से इंक्रीज़ होता है तो जो फिक्स वैल्यू है 0 डिग्री सेल्सियस पर 332 मीटर पर सेकंड, उसमें उसकी वैल्यू कितने फैक्टर से इंक्रीज़ होगी, 0.61 से इंक्रीज़ होगी। मतलब अगर T की वैल्यू हम देखिए, T की वैल्यू हम 1 डिग्री सेल्सियस लेते हैं स्टूडेंट, ओके, तो वेलोसिटी कितनी होगी, देखिए V0 की वैल्यू है 332, ओके, प्लस 0.61 इंटू T की वैल्यू कितनी लेनी है 1, तो वेलोसिटी यहाँ पर क्या होगी 332 प्लस 0.61। देखिए 0.61 फैक्टर से यहाँ पर वेलोसिटी इंक्रीज होने जा रही है। मतलब यहाँ पर कंक्लूजन हम क्या कर सकते हैं कि इफ़ टेम्परेचर इंक्रीजेस बाय 1 डिग्री सेल्सियस, तो हाउ मच वेलोसिटी इंक्रीजेस बाय फैक्टर, दैट इज 0.61। मतलब वेलोसिटी ऑफ साउंड increases by the factor 0.61 if there is change in temperature by 1 degree Celsius। ओके, देखिए अब T की वैल्यू अगर हम 10 डिग्री सेल्सियस लेते हैं स्टूडेंट, तब 10 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर पर वेलोसिटी ऑफ साउंड कितनी होगी, देखिए V इज इक्वल टू V0, मतलब ये फार्मूला यूज़ करते हैं, V0 मतलब 332, ओके, प्लस 0.61 इंटू 10, तो ये 332 प्लस 0.61 इंटू 10 दैट इज 6.1, तो ये कितना होगा फिर, देखिए 338.1 मीटर पर सेकंड। रेस्टोरेंट, तो 0 डिग्री सेल्सियस पर वैल्यू कितनी है 332 मीटर पर सेकंड, और 10 डिग्री सेल्सियस पर उसकी वैल्यू जाएगी 338.1। इस तरह से हम अगर टेम्परेचर पता है तो इस फॉर्मूले से हम वेलोसिटी निकाल सकते हैं ना रेस्टोरेंट। तो इसका मतलब टेम्परेचर अगर इंक्रीज होता है तो वेलोसिटी ऑफ साउंड भी इंक्रीज होती है। सो व्हाट इज द इफेक्ट ऑफ टेम्परेचर ऑन वेलोसिटी ऑफ साउंड, दैट मीन्स वेलोसिटी ऑफ साउंड इंक्रीजेस इफ देर इज इंक्रीज इन टेम्परेचर, वेलोसिटी ऑफ साउंड डिक्रीजेस इफ देर इज डिक्रीज इन टेम्परेचर। सो देर इज इफेक्ट ऑफ टेम्परेचर ऑन द वेलोसिटी ऑफ साउंड। रेस्टोरेंट, देखिए नेक्स्ट नंबर 3, that is effect of humidity on velocity of sound. Humidity, what is humidity? Humidity nothing but moistness or moisture, moistness, moisture, humidity, ardrata, okay, that is nothing but the presence of water vapor in the air। अगर वाटर वेपर का परसेंटेज और प्रेजेंस इन द एयर बढ़ जाता है तो मॉइस्टनेस बढ़ जाता है। देखिए ड्यूरिंग विंटर मॉइस्टनेस ज़्यादा होता है ड्यूरिंग समर से। तो ह्यूमिडिटी मतलब प्रेजेंस ऑफ वाटर वेपर इन एयर, ओके। अगर उसका प्रेजेंस मतलब मॉइस्टनेस ऑफ एयर अगर बढ़ता है कम होता है तो वहाँ पर इफेक्ट ऑन वेलोसिटी ऑफ साउंड क्या होता है ये देखना है हमें, ओके। तो देखिए लैप्लास इक्वेशन जो बेसिक इक्वेशन है, कौन सा इक्वेशन है, वेलोसिटी ऑफ साउंड इज इक्वल टू रूट गामा पी डिवाइडेड बाय रो, ओके। तो यहाँ पर एयर अगर ड्राई है या फिर मॉइस्ट है तो उससे उसकी डेंसिटी चेंज होती है। देखिए रो यम बी द डेंसिटी ऑफ मॉइस्ट एयर, ओके। और मॉइस्ट एयर की डेंसिटी कम होती है स्टूडेंट, इट इज़ 0.81
किलोग्राम पर मीटर क्यूब एंड लेट रो डी सफिक्स लिखते हैं यहाँ पर ड्राई एयर के लिए, इट इज़ 1.29 किलोग्राम पर मीटर क्यूब। और ये दोनों वैल्यूज़ कौन से टेम्परेचर पर हैं? 0 डिग्री सेल्सियस पर। देखिए लास्ट लेक्चर हमने एक पॉइंट डिस्कस किया था, दैट इज़ लैप्लास फार्मूला, लैप्लास करेक्शन, न्यूटन्स फार्मूला, जिसके अंदर हमने रो की वैल्यू कितनी ली थी? 1.293। यस, ये वही वैल्यू है 1.29, ओके, किलोग्राम पर मीटर क्यूब। देखिए मॉइस्ट एयर की डेंसिटी कम होती है, ड्राई एयर की डेंसिटी ज़्यादा होती है। देखिए मॉइस्ट एयर मतलब क्या है कि प्रेजेंस ऑफ वाटर वेपर इन द एयर, मतलब जैसे वाटर वेपर ज़्यादा प्रेजेंस होगा, मॉइस्ट एयर होगी, तो उसके अंदर एयर कम हो जाएगी ना, वाटर वेपर बढ़ जाएगा, उसका प्रेजेंस ज़्यादा होगा ना मॉइस्ट एयर के अंदर। मॉइस्ट बढ़ने के कारण एयर कम होगा ना, एयर कम होगा मतलब डेंसिटी कम होगी उसकी, राइट। हमें मॉइस्ट की डेंसिटी नहीं निकालनी, एयर की डेंसिटी निकालनी, तो मॉइस्ट बढ़ने के कारण एयर कम हो जाता है, इसलिए इसकी डेंसिटी कम हो जाती है, ओके। तो मॉइस्ट एयर की डेंसिटी कम होती है 0.81 किलोग्राम पर मीटर क्यूब। और 0 डिग्री सेल्सियस पर ड्राई एयर मतलब मॉइस्ट कुछ भी नहीं, मतलब ज़्यादा से ज़्यादा एयर है ना, इसलिए डेंसिटी ड्राई एयर की ज़्यादा होती है 1.29 किलोग्राम पर मीटर क्यूब, ओके। लेट Vm be the velocity of sound in moist air, okay, and Vd be the velocity of sound in dry air। तो चलिए इसी इक्वेशन को फॉलो करते हैं। तो पहले मॉइस्ट एयर के लिए, ओके, फॉर मॉइस्ट एयर फॉर्मूला क्या होगा? Vm इज इक्वल टू रूट गामा P डिवाइडेड बाय रो m। और ड्राई एयर के लिए, फॉर ड्राई एयर देखिए Vd इज इक्वल टू रूट गामा P डिवाइडेड बाय रो d। लेट दिस इज इक्वेशन नंबर 1, दिस इज इक्वेशन नंबर 2। अब इन दोनों का रेशियो लेते हैं स्टूडेंट, ओके। तो Vm डिवाइडेड बाय Vd इज इक्वल टू रूट क्या होगा यहाँ पर? रो d डिवाइडेड बाय रो m, बिकॉज गामा P रेशियो लेने के बाद कैंसिल हो जाएगा। देखिए यहाँ पर वेलोसिटी ऑफ मॉइस्ट एयर टू वेलोसिटी ऑफ ड्राई एयर इज इक्वल टू रूट डेंसिटी ऑफ ड्राई एयर टू डेंसिटी ऑफ मॉइस्ट एयर। देखिए यहाँ पर भी आपको समझ में आएगा ना कि वेलोसिटी एंड डेंसिटी आर इनवर्सली प्रोपोर्शनल, है ना। तो यहाँ पर वेलोसिटी इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू स्क्वायर रूट ऑफ डेंसिटी ऑफ द मीडियम, राइट। अब जैसे यहाँ पर देखिए वैल्यूज़ मैंने लिखे कि रो m इज लेस देन रो d। मॉइस्ट एयर की डेंसिटी कम है ड्राई एयर से, ओके। और ये वेलोसिटी इनवर्सली प्रोपोर्शनल है, मतलब अगर रो m लेस देन रो d है, ओके, रो m की वैल्यू रो d से ज़्यादा है या कम है? कम है। तो ऐसे इसमें क्या होगा फिर? देयरफॉर कंपेयर कीजिए, वेलोसिटी Vm इज ग्रेटर देन Vd, राइट। बिकॉज डेंसिटी और वेलोसिटी इन्वर्सली, ये ध्यान रही कि वेलोसिटी ऑफ साउंड इज इन्वर्सली प्रोपोर्शनल टू स्क्वायर रूट ऑफ डेंसिटी। अगर डेंसिटी कम है तो वेलोसिटी ज़्यादा होगी, डेंसिटी ज़्यादा है तो वेलोसिटी कम होगी ना, इन्वर्सली प्रोपोर्शनल। इसलिए अगर डेंसिटी ऑफ मॉइस्ट एयर इज लेस देन डेंसिटी ऑफ ड्राई एयर, इसका मतलब वेलोसिटी ऑफ साउंड इन मॉइस्ट एयर इज ग्रेटर देन वेलोसिटी ऑफ साउंड इन ड्राई एयर, ओके स्टूडेंट। तो इसका मतलब क्या होगा? व्हाट इज़ द इफेक्ट ऑफ ह्यूमिडिटी ऑन वेलोसिटी ऑफ साउंड? ह्यूमिडिटी अगर इंक्रीज होती है तो मॉइस्ट इंक्रीज होगा, मॉइस्ट इंक्रीज होगा एयर के अंदर तो डेंसिटी कम होगी, मतलब वेलोसिटी इंक्रीज होगी। क्या इफेक्ट हो गया फिर यहाँ पर? एज ह्यूमिडिटी इंक्रीजेस, मॉइस्टनेस इंक्रीजेस, वेलोसिटी गोज ऑन इंक्रीजिंग। वेलोसिटी इंक्रीज होती है स्टूडेंट, राइट स्टूडेंट, ओके।